में मतलब बाइक चला रहे थे, मतलब काम से आ रहा है और भाई मेरे बाल खराब हो गए। दोस्तों भाई जिन लोगों ने भाई सब्सक्राइब नहीं किया, ये मेरी बाइक है और ये रहा मैं। और भाई थोड़ा सा काम से जा रहे थे, बाइक में आप इनमें वीडियो ज़्यादा नहीं बना सकता, थोड़ा सा लोग भाई बाल भी खराब हो देख रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा मेरे वीडियो में। तो हम वीडियो में मिलेंगे और इसी तरह वीडियो बनाएंगे। ओके, तो हम सुपर राइडर बन चुके हैं और इसके बाद